हेलो दोस्तों, सर्दी के मौसम में खांसी होना बहुत आम बात है। बच्चों को खांसी, बड़ों को खांसी, किसी को भी खांसी होती है, बड़ी तकलीफ होती है क्योंकि खांसते खांसते कई बार पेट में दर्द भी होने लगता है। और आप कुछ भी कर लीजिए, खांसी बहुत टाइम लेती है। और अगर एकदम से आप फुल स्टॉप कर देंगे तो आप किसी भी खांसी के सिरप की बॉटल के ऊपर उठा के देख लीजिए, उसमें ब्रोंकाइटिस होने का खतरा होता है, आगे सांस की बीमारी हो जाती है। तो 2-4 कलियां लहसुन की घर में भून लीजिए और जब ज़्यादा खांसी हो रही है तो खा लीजिए, उसको देखिए फुल स्टॉप लग जाता है। आप हैरान रह जाएंगे। ये एक ऐसी घरेलू रेमेडी है, इसको टोटका मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, क्योंकि लहसुन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। छोटे बच्चे को 1 बट दे दीजिए और आप बड़े हैं तो 3-4 छोटी छोटी कलियां खा लीजिए, लेकिन छोटा लहसुन भूनिए जो अंदर तक पक जाए। जलाना नहीं है, लेकिन ऊपर का छिलका जल जाता है तो ठीक से अंदर से पक जाता है। इसे खाइए और देखिए खांसी कैसे एकदम बंद हो जाती है। कोई साइड इफेक्ट नहीं, 3-4 दिन लगातार खाइए जब तक खांसी में आराम